NN पावर टूल्स मशीनरीज के अंदर डील करते हैं जो प्रेशर वॉशर होते हैं और वैक्यूम क्लीनर्स। अभी जो आपने डिमॉन्स्ट्रेशन देखी वो इस मॉडल की देखी जो 2300 वॉट और 150 बार के अंदर आता है विद प्रेशर एडजस्टर। इसके साथ आपको 15 मीटर का आउटलेट पाइप मिलता है एंड माइक्रोफाइबर क्लॉथ एंड फिल्टर्स मिलते हैं। ये आपको 1900 वॉट 125 बार के अंदर मिलते हैं विद ऑल दी एक्सेसरीज। एंड ये मॉडल आपको 1800 वॉट 120 बार के अंदर मिलते हैं विद ऑल दी एक्सेसरीज। ये हमारी वैक्यूम क्लीनर्स की रेंज है। ये रहेगा 15 लीटर्स के अंदर, ये 20 लीटर्स के अंदर एसएस टैंक विद 1500 वॉट कॉपर वाइंडिंग मोटर। उसके बाद ये हमारा 40 लीटर्स के अंदर है 1500 वॉट, और ये आएगा हमारे सबसे बेस्ट सेलिंग 70 लीटर्स के अंदर डबल मोटर विद हैवी वॉटेज एंड हैवी यूसेज। NN पावर टूल्स एंड मशीनरी पे इस तरीके से हमारा माल आता है और इसको सेफली पैन इंडिया डिलीवर कराना हमारी अटमोस्ट प्रायोरिटी रहती है। इंडस्ट्रियल पर्पज से यूज कर लीजिए या फिर डोमेस्टिक पर्पज से। सेंट्रल दिल्ली में चावड़ी बाजार आया हुआ हूँ।